ये देखिए, चुनाव से पहले चाची 10,000 लेकर क्या बोल रही थी? घर घर मोदी, हर हर मोदी, घर घर मोदी, हर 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 मोदी, यही होगा। आप लोग देखिए, आप कहीं दिख रहा है, सब तो मोदी भक्त यहाँ हुआ, मोदी भक्त, सारे मोदी भक्त हैं, दिख रहे हैं चारों तरफ। मोदी जी के सपोर्टर नहीं भक्त होते, सब भक्त होते, सपोर्टर नहीं भक्त होते हैं, मोदी भक्त। देख लिए ना, ये सब 10,000 रुपया और 5 किलो उसना चावल का जोश और जुनून था। आप देखिए, जब इनके घर पे बुलडोजर चल रहा है तब देखिए चाची को। वर्दी वाला कानूनी पकड़ लेगा हाथ में। सरकार बना के गलती की है, बेच चौदा 10,000 रुपया लिए उसको बेटी के बियाह में तिलक देने के लिए। आप काहेला रो रही हो चाची? आप बोलो, घर घर मोदी, हर हर मोदी, और चुनाव जीतने के बाद सबके घर बुलडोजर से तोड़ मोदी।